नमस्कार दोस्तों, आज हम सूर्योत्तम सोलर के एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। यह पानी गर्म करती है। क्या आप बता सकते हैं मैं किस प्रोडक्ट के बारे में बात कर रही हूँ? आपने यह नाम पहले सुना होगा, हीट पंप। हीट पंप वाटर हीटर का एक प्रकार है जो हवा की गर्मी को खींचकर उसका टेम्परेचर बढ़ाता है। इसके दो फिजिकल यूनिट होते हैं, कंप्रेसर यूनिट और टैंक यूनिट। कंप्रेसर यूनिट के दो कंपार्टमेंट होते हैं। चलिए देखते हैं कि यह काम करता कैसे है। शुरुआत में कंप्रेसर अपने आसपास की हवा की गर्मी को खींचता है और उसे रेफ्रिजरेट पर भेज देता है, तो रेफ्रिजरेट उस गर्म हवा को स्टोर करता है। हवा का टेम्परेचर 3 डिग्री नहीं होता, इसीलिए रेफ्रिजरेटर गैस को दबाता है यानी कंप्रेस करता है ताकि गैस और गर्म हो जाए। बिना किसी इलेक्ट्रिकल बैकअप 75 डिग्री तक पानी गर्म होता है। हवा से गर्मी खींचने के लिए कंप्रेसर का फैन को चलते रहना जरूरी है और फैन बिजली से चलता है, लेकिन यह सिस्टम बहुत कम बिजली खाता है। क्या आप जानते हैं कि आपको कौन से साइज का हीट पंप लेना चाहिए? क्योंकि हीट पंप नेचुरली 75 डिग्री टेम्परेचर तक पानी गर्म करता है, तो आपको आपके घर में जितने लोग हैं उतने अंक को मल्टीप्लाई करना है 60 से। अगर आपके घर में 4 लोग हैं तो आपको 240 लीटर लेना चाहिए। साथ ही इसके कई एडवांटेजेस भी है। पहला एडवांटेज यह है कि यह सिस्टम ऑटोमेटिक है। दूसरा एडवांटेज यह है कि यह बिजली बचाता है। कुल मिलाकर ये एनर्जी एफिशिएंट पर्यावरण पूरक है। अधिक जानकारी के लिए सूर्योत्तम सोलर से संपर्क कीजिए।